गाइस देखो हम लोग का नया टीवी। मेरे पापा अनबॉक्सिंग कर रहे हो। ये देखो, ये देखो खोले, ये खोले। अब ये ना बहुत बहुत खुशी हो रही है। और ये देखो अभी निकाले रिमोट, और ये निकाले छोटा सा कुछ चीज़ है, उसका क्या पता, हम बोलते थे हम तो। ये टीवी निकल गया गाइस हमका। ये दे, और ये पुराना टीवी अभी भी खराब ही हो रहा है, और पापा नया टीवी ला दिए। अरे इधर बहुत खुश हो गया मैं, सब खुश हो गए। इधर ये पापा देख रहे हैं आ जाएगा तो नहीं। ये देखो बस आ जाएगा तो नहीं। फिर इसको पापा रखने जा रहे हैं यहाँ, फिर सेट करेंगे। चले, ये तो चला गया पत्थर। और ये टीवी को दिखा दो गाइस अपना, अच्छा है ना। और ये टीवी, और ठीक है बस नहीं है। ये डुगू चाचा भी खुशी हो गए, खुश है। और ये लेहू को कुछ पता ही नहीं चल रहा, गेम खेल रहा है बस। मेरे पापा काम कर रहे हैं, मैं भी खुशी हूँ। अरे ये उनको कुछ मतलब नहीं पड़ रहा है, हम तो खेल रहे हैं गाइस। तो फिर मेरे ये अभी बज रहे हैं 3 दोपहर के। अरे देखो मैं अपनी दिखा रहा हूँ, है ना। और ये पापा इसको निकाल रहे हैं, और निकाल रहे हैं। और उसके बाद अब निकाल दिए, बाद अब उसको पैक कर रहे हैं। अब उसके बाद अभी चल रहा है हमारा कूलर। और ये पापा इसको निकाल दिए हैं, और फिर उसके बाद अब इसको जा रहे हैं। और डुगू चाचा एकदम ध्यान से देख रहे हैं, देखो। अब इधर टीवी को फिर चेक कर रहे हैं पापा। फिर देते हैं, मम्मी भी आ गई, तो पापा तभी भी सेट ही कर रहे हैं। तो इसे पापा रख दिए ना टीवी को। तो फिर से और ये हमारा चल रहा है न्यू टीवी।